इस वक्त हम बुर्जुल टॉप की चढ़ाई चढ़ना स्टार्ट हो चुके हैं। ये मेरे सामने आप देख सकते हैं, क्या ही खूबसूरत नज़ारा है। बर्फ़ जो है हमारे इर्द गिर्द स्टार्ट हो चुकी है। रोड कंडीशन इंतहाई ज़बरदस्त है, बड़ा ही मेंटेन्ड सीमेंटेड रोड है, जिस पे रोड ग्रिप को भी मजबूत करने के लिए ना ये कट्स लगाए हुए हैं। तो बड़े मज़े से बाइक इसके ऊपर चलती जा रही है। बड़ा मज़ा आ रहा है यहाँ पे बाइक चलाने का।